making hot water because I have cough. मेरी आवाज़ को सुन के तो लग ही रहा होगा कि मेरा गला बैठ चुका है। इसके लिए मैं गर्म पानी बना रही हूँ और वो भी मिनरल वाटर से। ट्राई करना था क्योंकि जो बॉटल में लिखा होता है कि उसके ऊपर मिनरल वाटर है, तो चलो नॉर्मल वाटर और मिनरल वाटर में टेस्ट तो करते हैं। नॉर्मल वाटर तो मैंने पहले ही पी लिया था, वो नॉर्मल टेस्ट करता है, बाकी कुछ नहीं। और जब मैंने मिनरल वाटर टेस्ट किया तो उसमें कुछ अलग कड़वा सा टेस्ट था। बस बीच में जब पानी को पी लिया तब थोड़ा सा मीठा सा टेस्ट आ रहा था। तभी मुझे लगा कि इसमें मिनरल्स तो हैं, पर अगर मिनरल्स हैं तो कैसे मिनरल्स हैं। तो मैंने इसको पता करने के लिए बॉटल के पीछे एक बार देखा, पर मुझे कुछ समझ नहीं आया। इसके लिए मैंने उस पानी को पी ही लिया। बाय।